हेलो दोस्तों, कोहली चैनल में स्वागत है। जैसे आज जब एक्स्ट्रा बॉक्स है 4.1, तो इसका प्रॉब्लम है कि ये रह गया था बंद हो गया थी। देख सकते हैं, तो ये इधर से रह कर खराब हो गया है। तो इसमें सब जंग लगा लिया, ये जंग लगा है, तो ये ऑन नहीं होता। तो चलिए देखते हैं खोल के क्या काम करना। देख सकते हैं यहाँ पर बास का कंट्रोलर भी टूट गया है। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर इनपुट का पिन का भी अंदर रह गया। ठीक है, जब चेक करेंगे दिखाएगी क्यों ना होना चाहिए। चैनल को नहीं आते मैंने सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल को प्रेस कर दीजिए। ऐसे देख सकते हैं एक ट्रिक बता होगा। अगर यहाँ पर पिन टूट के फंस गया था अंदर, तो यहाँ पर डायोड या ट्रांजिस्टर जो भी रहेगा सोल्डिंग करके ऐसे हिट करके, ठीक है, हाथ करके तो मेल्ट कर देना। उसके बाद ये ठंडा आने के बाद इसे खींचना। ठीक है, ऐसे ठीक निकल गया है। तो इसके बाद हम निकल सकते। ठीक है, देख सकते हैं इसके ट्रांसफार्मर तो खराब हो गया था। ठीक है, तो हमने खोल लिया, वो कस्टमर ले गया। ठीक है, तो हमने यहाँ लगाया। ठीक है, देख सकते हैं हम देख सकते हैं 3 एम्पर का। ठीक है, यहाँ पर लगा। इसके बाद चेक करेंगे क्या खोल लिया। ठीक है, देख सकते हैं ट्रांसफार्मर लगा जाएगा 12 0 हमें याद देख सकते हमने आई चेंज कर लिया तीनों। देख सकते बाहर से वॉल्यूम मोटर लगा लिया है। देख सकते ये पुराना वाला है। देख सकते ये B10 के गया था, हमने 100 के लगा लिया। ठीक है, साउंड वैसे नहीं था। और इसको ट्राई कर लिया है। ठीक है, ठीक से साफ कर लिया है। आगे देख सकते हैं इसका वॉल्यूम कंट्रोल है, इसको चेक कर लिया है। ठीक है, चलिए टेस्ट करके देखते हैं। ठीक है, तो फिर टिक कर टेस्ट करेंगे। हाँ, देख सकते हैं हमने ये बोर्ड भी चेंज कर लिया है आगे। ठीक है, ये नॉर्मल था, हमने ब्लूटूथ लगा लिया। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर 5 वोल्ट का, और यहाँ पर देख सकते इनपुट का लगा लिया है। चलिए इसे लगा के देखते हैं। हो गया है, ऑन करते हैं। हो गया है, पंद्रह चल देते हैं। बहुत देख सकते आज लेना में